हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका सीएनसी टॉक्स में। दिस इज़ #CNCTalk001 और आज हम लोग बात करने वाले हैं कि एक बेसिक सीएनसी मशीन क्या होती है, उसके टाइप्स और उसके बेनिफिट्स के बारे में। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम, लेट्स जंप इन। सीएनसी पे जाने से पहले बात करते हैं मशीनिंग की कि आखिर मशीनिंग होती क्या है। तो मशीनिंग इज सिंपली अ प्रोसेस टू कन्वर्ट अ वर्क पीस इनटू अ फिनिश प्रोडक्ट। इसका मतलब किसी वर्क पीस को किसी फिनिश प्रोडक्ट में ट्रांसफॉर्म करने की जो प्रोसेस है उसको हम बोलेंगे मशीनिंग। लेट्स सपोज कि हमें ये गियर प्रिपेयर करना है, तो उसके लिए हमें चाहिए होगा एक सिलेंड्रिकल शेप मेटल पीस जिसमें से बनकर ये गियर प्रिपेयर होगा। तो जो ये सिलेंड्रिकल शेप मेटल पीस है इसको हम बोलेंगे ब्लैंक और वर्क पीस, और जो हमारा गियर है उसको हम बोलेंगे फिनिश प्रोडक्ट। तो मशीनिंग इज सिंपली टू कन्वर्ट दिस ब्लैंक इनटू दिस फिनिश प्रोडक्ट। अगर आप एक मैकेनिकल इंजीनियर हैं तो लेथ मशीन का नाम तो सुने होगा। तो एक बेसिक लेथ कुछ इस तरीके से दिखती है। इसमें एक साइड चक लगा होता है जिसमें हम वर्क पीस को होल्ड करते हैं, और एक साइड हमारा टूल पोस्ट होता है जिसमें हम लोग टूल को होल्ड करते हैं। तो बेसिक कंसेप्ट सिंपल है कि हमारा चक रोटेट करेगा जो हमारे वर्क पीस को घुमाएगा, और टूल मूव करेगा टुवर्ड्स द वर्क पीस, और जैसे जैसे हमारा टूल वर्क पीस के कांटेक्ट में आएगा मटेरियल वहाँ से रिमूव होगा। तो ये तो है लेथ का बेसिक कंसेप्ट, लेकिन इसमें जो टूल की मूवमेंट हो रही है वो कम्प्लीटली ऑपरेटर के थ्रू मैनुअली होती है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं लेथ के सामने हैंडल्स लगे होते हैं जिसको ऑपरेटर घुमाता है, और जैसे जैसे वो हैंडल घुमाएगा हमारा टूल राइट और लेफ़्ट मूव करेगा। तो ये तो थी वर्किंग एक सिंपल लेथ मशीन की। तो चलिए अब बात करते हैं सीएनसी की। CNC मीन्स कंप्यूटर न्यूमेरिक कंट्रोल। जैसा कि इसके नाम से क्लियर है, CNC में फुल्ली जो कंट्रोल सिस्टम होता है वो कंप्यूटराइज्ड होता है। तो जैसा कि हमने लेथ में देखा कि जो टूल की मूवमेंट हो रही थी वो ऑपरेटर के थ्रू मैनुअली हो रही थी, पर एक CNC में जो टूल की मूवमेंट होती है वो कंप्यूटराइज्ड होती है। तो कुछ इस तरीके से एक बेसिक CNC मशीन दिखती है जिसके साइड में एक कंट्रोल पैनल लगा होता है। वो CNC में हमें बस एक प्रोग्राम रेडी करना पड़ता है और उसको हम फीड करते हैं हमारी CNC में थ्रू कंप्यूटर सिस्टम, और उसके बाद ऑपरेटर को सिर्फ एक बटन प्रेस करना होता है और पूरी मशीन ऑटोमेटिकली वर्क करेगी और हमें हमारा फिनिश प्रोडक्ट तैयार करके देगी। तो अभी तक तो हमने जाना कि एक CNC मशीन क्या होती है और कैसे काम करती है। तो आइए अब देखते हैं इसके टाइप्स के बारे में। तो ऑन द बेसिस ऑफ एक्सिस CNC मशीन को हम बेसिकली 3 कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं। फर्स्ट इज 2 एक्सिस CNC, 3 एक्सिस CNC एंड 5 एक्सिस CNC। तो 2 एक्सिस CNC में जो टूल की मूवमेंट होगी वो सिर्फ 2 एक्सिस में होगी, विच इज़ X एंड Y। इसका मतलब कि हमारा जो टूल है वो सिर्फ 2 एक्सिस में मूव करेगा, आइदर इन X डायरेक्शन और इन Y डायरेक्शन। तो जो हमारी CNC टर्निंग और CNC लेथ मशीन्स हैं वो बेसिकली एग्जांपल है 2 एक्सिस CNC का, बिकॉज उनमें सिर्फ 2 एक्सिस की मूवमेंट होती है। हमारा टूल या तो X में मूव करता है या तो Y में। तो सिमिलरली जो 3 एक्सिस मशीन्स होती हैं उसमें हमारा टूल 3 एक्सिस में मूव करेगा, along X direction, along Y direction and along Z direction। तो 3 एक्सिस के एग्जांपल में हमारी मिलिंग मशीन्स आती हैं जो 3 एक्सिस में मूव करती हैं, X डायरेक्शन, Y डायरेक्शन और Z डायरेक्शन। तो सिमिलरली जो मोस्ट एडवांस CNCs आ रही हैं उनमें 5 एक्सिस टूल मूवमेंट होती है, जिसमें टूल ना सिर्फ X, Y और Z में मूव करेगा बल्कि एक 4th एक्सिस विच इज़ B कि टूल अपने पोजीशन पे टिल्ट भी कर सकता है, एंड द फाइनल एक्सिस इज C एक्सिस जिसमें टूल अपने एक्सिस पे रोटेट करता है। तो दीज आर द मोस्ट एडवांस काइंड ऑफ CNCs। तो चलिए बात करते हैं CNC के कुछ बेनिफिट्स के बारे में।
द फर्स्ट वन इज़ हाई अमाउंट ऑफ एक्यूरेसी एंड प्रिसाइज वर्क। तो CNC में हमें जो वर्क मिलता है एक्सट्रीमली एक्यूरेट और प्रिसाइज होता है। हमें सेम एक्यूरेसी पे चाहे एक कंपोनेंट रेडी करना है या सेम एक्यूरेसी पे 1000 कंपोनेंट रेडी करने हैं, और CNC हमें सेम एक्यूरेसी पे सारे के सारे कंपोनेंट तैयार करके देगी। सेकंड थिंग इज़ शॉर्ट साइकिल टाइम। साइकिल टाइम किसी भी प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए जो टाइम होता है उसको कहते हैं। तो CNC में जो साइकिल टाइम होता है बहुत ही ज़्यादा कम होता है, बिकॉज कोई भी मैनुअल वर्क इन्वॉल्व नहीं है और जो भी मूवमेंट टूल की हो रही है वो प्रोग्राम के थ्रू ऑटोमेटिक हो रही है। तो जो CNC काम करती है बहुत ही कम टाइम में कोई भी प्रोसेस कंप्लीट करके हमें दे सकती है। सो द थर्ड थिंग इज़ क्वालिटी। तो CNC में जो भी कंपोनेंट प्रोड्यूस होता है उसकी क्वालिटी बहुत हाई रहती है, बिकॉज इसमें किसी भी टाइप की मैनुअल वर्किंग इन्वॉल्व नहीं है, और जो भी टूल की मूवमेंट्स होंगी या जो भी काम होगा वो टोटली कंप्यूटराइज होगा। तो जो हमें प्रोडक्ट फाइनली मिलेगा उसकी क्वालिटी बहुत हाई होगी। सो द फोर्थ पॉइंट इज़ कम्प्लेक्स मशीनिंग। तो करंटली जो CNC मशीन्स हैं वो बहुत ही एडवांस और हाईटेक हो चुकी हैं और किसी भी तरीके के कम्प्लेक्स से कम्प्लेक्स पार्ट भी इजीली प्रिपेयर करके हमें दे सकती हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। तो अगर आप भी CNC के बारे में और जानना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ये एक कंप्लीट पैकेज होने वाला है जिसमें हम बनाएंगे पूरी 100 वीडियोस, और जो टॉपिक्स हम उसमें कवर करेंगे उसमें इंक्लूड है प्रोग्रामिंग ऑफ CNC टर्निंग, CNC मिलिंग, HMC एंड मैक्रो प्रोग्रामिंग। तो बने रहिए चैनल के साथ, और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, और अपना कोई भी क्वेरीज कमेंट और इंस्टाग्राम पे @CNC Talks में मुझे सेंड कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन कीप लर्निंग, कीप ग्रोइंग।